अल्लाह का बनाया एक ऐसा मल्टी टैलेंटेड परिंदा जिसका टैलेंट देखकर आपको यकीन नहीं होगा। दरअसल ये परिंदा बहुत सी चीजों की आवाज एकदम परफेक्टली निकाल लेता है। इस परिंदे का नाम है लायर बर्ड। इस परिंदे को अल्लाह ने आवाज नकल करने की अजीब काबिलियत से नवाजा है, जिसमें से एक है बेबी क्राइंग। इसको सुनकर आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई इडिटेड वॉइस है, मगर ये बिल्कुल रियल वीडियो है। इस तरह से एक आवाज से फोटो क्लिक करने की, ऐसी कार रिवर्स की आवाज, इसके अलावा लेजर गन की आवाज। इस तरह ये और भी कई आवाजें निकाल लेता है। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।